दोस्तों अज मैं सोचा कि तुहाडे नाल मैं लाइव अपने विचार जिहड़े ने जो इस वक्त सारे मुल्क की राजनीति है और पंजाब की राजनीति उहदे ते चंद शब्दां तुहाडे नाल विचार वटांदरा करां। पहलां तां मैं मेरे मुताबक जो इस वक्त आम आदमी पार्टी दे उत्ते दिल्ली च भी हमले किए जा रहे हैं ते पंजाब च भी हमले किए जा रहे, इहदा एक कारण है और इहदा कारण यह आ कि जो जिहड़े जिहड़े जिहड़ियां ट्रडिशनल पार्टियां सी इंडिया दी पोलिटिकल सिस्टम विच, चाहे कांग्रेस, बीजेपी, बीएसपी, कम्युनिस्ट, यह सारिया स्टेटस कोएस्ट पार्टियां ने कि जिदा का मुल्क निज़ाम जिदा का है उदा ही चलना चाहिए वा, यानी कि करप्शन रैमपेंट सी, इनजस्टिस हो रहा सीगा और सारे सूबे च निगाह मार लो, सारे कंट्री दे विच निगाह मार लो, एक रवायती राजनीति चल रही सी अरसे तो और यह सारिया पार्टियां नू सूट कर रही सी। लेकिन जदों दे अरविंद केजरीवाल एक आम आदमी पार्टी का प्लेटफॉर्म उभरिया और इस आम आदमी पार्टी ने वड्डे पैमाने ते एक लड़ाई शुरू कर दी ताकतवर लोगों के खिलाफ। पहला लड़ाइया ये सारे निज़ाम दे विच छोटे आदमियों नू फड़न की प्रक्रिया चल रही सी, पटवारी फड़ लिया, कोई लाइनमैन फड़ लिया, कोई एस एच ओ फड़ लिया, वध तो वध किसी तरह का भी एक्शन जिहड़ा सीगा वो किसी मेजर हस्ती के खिलाफ, मेजर पोलिटिकल पार्टी के खिलाफ नहीं कभी इंडिया दे विच होया। और ये जिहड़े छोटे छोटे एक्शन सी इहदा सारे खुश सीगे, सारा काम एक दूजे की छोटी मोटी विरोध नाल पोलिटिकल चली जांदा सी। लेकिन अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी ने आ के जिहड़ा सीधी सीधी चुनौती दित्ती, पहलां तां बीजेपी नूं ते प्राइम मिनिस्टर नूं दिल्ली दे विच, प्राइम मिनिस्टर अज तक अपनी शर्मनाक हार जिहड़ी सी उहनां दी होई दिल्ली च, 17 चों सिर्फ 3 सीटां आईयां, 67 सीटां आम आदमी जित गई, वह अज तक बर्दाश्त नहीं कर सके और उन्होंने अपना एक टायरेड लॉन्च कर दिता आम आदमी पार्टी के खिलाफ, उन्होंने MLA फड़ के अंदर दे दिते कई सारे, मेरे ख्याल हुण तां मैं गिनती भी नहीं कर सकता, दो तां कल परसों फड़े ने। चीफ मिनिस्टर दे ऑफिस दे उत्ते CBI दा रेड, चीफ मिनिस्टर दे प्रिंसिपल सैकटरी नूं CBI दा फड़ के अंदर अरैसट कर देना, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਨਾਂ ਦਫ਼ਤਰ 'ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਰੇਡ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸੈਕਟਰੀ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਅੰਦਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਸੋ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਬਦਲਾਖੋਰੀ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਮੋਦੀ ਨੇ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਬੜਾ ਬਲੇਟੈਂਟਲੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਆ, ਕੋਈ ਲੁਕ ਛਿਪ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਔਰ ਉਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵਕਤ ਇੰਡੀਅਨ ਸਿਸਟਮ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਚੁਣੌਤੀ ਬਣਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਆ। ਟ੍ਰਡੀਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ, ਕਮਿਊਨਿਸਟ ਸਾਰੇ ਉਹ ਲਿਮਿਟਿਡ ਜਿਹਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੇ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਸਿੱਧਾ ਸਿੱਧਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਜਾਂ BJP ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਤਿੱਖਾ ਹਮਲਾ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ ਗਲਤ ਨੀਤੀਆਂ ਨੂੰ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਅਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸੇ ਲੜੀ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਅਕਾਲੀਆਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਕਿ ਝਾੜੂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਚੜ੍ਹਤ ਆ ਅਤੇ 2017 ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਦੋਨੋਂ ਰਵਾਇਤੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਮਾਂਝੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ ਵਾ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਦੋਨਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹਮਲੇ ਬਹੁਤ ਤਿੱਖੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਨਕਸਲਵਾਦੀ ਨੇ ਅਤੇ ਦੋ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਜਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਬਿਆਨ ਆਉਂਦਾ ਸੁਖਬੀਰ ਦਾ ਕਿ ਇਹ ਨਕਸਲਵਾਦੀ ਨੇ, ਜੇ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾ ਕਿ ਇਹ ਰੈਡੀਕਲਸ ਦੀ ਜਮਾਤ ਦੀ ਮਦਦ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਿੰਕਸ ਨੇ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਹੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੋੜਤਾ ਕਰਦਾ ਵਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜੋ ਸੁਖਬੀਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਡਿਬੇਟ ਵਿੱਚ ਸੀ ਪਰਸੋਂ ਰਾਤ ਸ਼ਾਇਦ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਦੋਂ ਸੁਖਬੀਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਲੀਡਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤਲੁਕਾਤ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਲਿਆ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ, ਅਤੇ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹਾਂ ਜੋ ਸੁਖਬੀਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਿੰਕਸ ਨੇ। ਸੋ ਇੱਕ ਸਮਝਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰੋ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਰਲ ਕੇ ਤਾਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਇਸ ਉਭਾਰ ਨੂੰ ਰੋਕਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਮਿਊਜ਼ੀਕਲ ਚੇਅਰਸ ਦੀ ਖੇਡ ਚੱਲਦੀ ਰਹੀ ਆ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਅਕਾਲੀ ਦਲ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਕਾਂਗਰਸ, ਇਹ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਦਾ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸੂਬਾ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਇਆ 1966 ਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਇੱਕਦਮ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਪਲੇਅਰ ਆ ਗਿਆ ਔਰ ਨਵੇਂ ਪਲੇਅਰ ਦੇ ਆਉਣ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰਸ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਦਲ ਦਾ ਟੱਬਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਜੀਠੀਆ ਦਾ ਟੱਬਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੱਧਰ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਦਾ ਟੱਬਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਟਾਈਪ ਲੋਕ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇਣੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਸਾਡੀਆਂ ਇਨਕੁਆਇਰੀਆਂ ਕਰਾਉਣਗੇ, ਸਾਡੇ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ ਕੇਸ ਖੋਲਣਗੇ, ਸਾਡੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਕੇਸ ਖੋਲਣਗੇ। ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਦੋਨੋਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਸਹੀ ਮਹੀਨਿਆਂ ਵਿੱਚ
आपस में रल के ते आम आदमी पार्टी रोकने की कोशिश कर रही हैं। फिर वो सारा कुछ आ जाता, साढ़े एम एल ए चुक के लै आता दिल्लियों कि इसने जी बेअदबी की है कुरान शरीफ की। मैं पूछना चाह और जदों बिक्रम मजीठिया के इल्जाम लाया सीगा जगदीश भोला ने 6000 करोड़ के सब तो वड्डा ड्रग माफिया ने, तो बादल सुखबीर तो डी जी पी ने कहा सीगा कि जी असी किसी अपने मिनिस्टर के खिलाफ एम एल ए के खिलाफ किसी गुनाहगार के कहते असी खिलाफ एक्शन थोड़ो ले सकते हैं, तहकीकात नहीं होने दी, कोई इनकुआरी नहीं होने दी। तो हुण बिल्कुल एक दोषी विजय कुमार जिहड़ा पुलिस कस्टडी में जिहदे वी एच पी के नाल तुलका दसे जाते सीगे, हुण उहदे कहिणते साढ़े एम एल ए नरेश यादव नूं दिल्लियों चुक के लियांदे इन्हां ने और उहदे ते विंडिक्टिव एक्शन कर रहे ने पुलिस ने। किसी होर अकाली आगू नूं किसी होर नूं कोई पुछया भी नहीं गा। बरगाड़ी दे विच गुरु ग्रंथ साहब जी की बेअदबी की गई, अज तक उहदे च इंसाफ नहीं मिलिया, गुनाहगारां नूं फड़िया नहीं गया। दो नौजवान सिख पंजाब पुलिस ने गोली मार के मार दिते सीगे। अकाली दल की सरकार होवे पंथक सरकार होवे लेकिन अज तक उन्होंने बरगाड़ी के गुनाहगारों को फड़न की कोशिश नहीं की, लेकिन साढ़े एम एल ए चुक के अंदर देना बहुत छेती मुनासिबत समझते। भगवंत मान की गल कर लो, वो फिर सारा वो सिस्टम आ रहा वा। भगवंत मान ने जिहड़ी वीडियो पाई, आई अंडरसटैंड कि वो टैक्नीकल एरर हो गया बिकॉज ऑफ फर्स्ट टाइम मैंबर पार्लीमेंट सके, लेकिन तुसी देखोगे कि किदा सारिया पार्टियां कट्ठिया हुई, जो अकाली जो बीजेपी, ईवन आई वॉज सरप्राइज के सीताराम येचुरी वर्गे एक सीजनड पोलीटिकल लीडर जिहड़े कॉम्युनिस्ट लीडर ने और दूजिया सारिया पार्टियां दे लोग कट्ठे हो के ते भगवंत मान दे दुआले हो गए। ठीक है उन्हां तो एक लाइक आई सैड के एक गलती हुई, उसने कहा कि मैनू पता नहीं सीगा कि इहदा प्रक्रिया की आ, मैं सिक्योरिटी दी कोई लीकेज नहीं की, मैं तो एक क्वेश्चन आवर के बारे दसना चाहुंदा सी लोगों नूं कि तुहाडे सवाल किदां पैंदे ने, फिर जदों तुहाडे सवाल नहीं निकलते तो तुसीं मेरे नाल या किसी एम पी नाल गिला करदे हो। मैं तो वो प्रक्रिया दिखाउणा चाहुंदा सी लेकिन भगवंत मान दे दुआले हो गए और मैनू खदशा वा कि भगवंत मान के खिलाफ बहुत विंडिक्टिव एक्शन लैणगे। ये जी 9 मैंबरी इन्होंने कमेटी बनाई लोग सभा की, वो केस में लिया के मजोरिटी मैंबर्स वेद बीजेपी के ने, मजोरिटी लोग सभा के बीजेपी के कोल आ, तो वो खिलाफ यह बदला लो भावना के नाल कोई वड्डा कदम भी चुक सकते हैं, यदि मैंबरी तो सस्पेंड कर सकते हैं, इसनों डिसकुआलीफाई कर सकते हैं, वो तो गल अलग ने, असं लड़ांगे कानून की जो प्रक्रिया होगी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने। लेकिन कहन तो मेरा भाव है कि इस तरह का वातावरण अज पंजाब दे विच इन्होंने क्रिएट किया, सो इसलिए पंजाब ना सिर्फ पंजाबी बल्कि सारे जिहड़े अपने देशवासी ने, मैं उन्होंने अपील करना चाहना बहुत निम्रता दे नाल कि डूंगी गेम समझण की कोशिश करो। ये कल्ला कोई एक एक दो दो केसिस नहीं है, इफ यू सी इट एट फ्रॉम अ ब्रॉडर परस्पेक्टिव, ये एक बहुत वैल थॉट आउट कॉन्सपरेसी आ जिहदे च बीजेपी जिहदे च अकाली दल जिहदे च ट्रेडिशनल पार्टीज इनवॉल्व ने कि किसी तरीके ना इस मूवमेंट नूं दबाओ, इस लहर जिहड़ी एक नवी उठ रही है, क्योंकि हुण आम आदमी पार्टी का विस्थार जिहड़ा वा गोवा च भी होण लग पिया, गुजरात विच भी होण लग गया और कर्नाटका वर्गियां स्टेटां दे विच भी कट होण लग गए, और जे के जे पंजाब जिहड़ी कि एक मैं समझदा गेटवे आ हिंदुस्तान दा, पंजाब दे लोकां ने जिद्दण आम आदमी की सरकार इत्थे बना दित्ती, यह समझ लेना कि यह अग वांगू आम आदमी पार्टी की जिहड़ी इस वक्त मूवमेंट आ वह सारी इंडिया दे विच फैलेगी, और वह दिन दूर नहीं होगा कि 2019 दे विच साढ़े जिहड़े लीडर ने वह प्राइम मिनिस्टर होणगे कंट्री दे। पर इसनूं रोकना चाहुंदे ने कि क्यों एक नवे किस्म की राजनीति आ गई आ, साडा काम बड़ा सोहना चलता सी सारयां दा, असीं वारों वारी सारे इस सिस्टम के थ्रू लुट मचा रहे सीगे। जे कांग्रेस की गल कर लिए तो अरसे तो पाए चाहे वह बोफर्स की गल सी, कोई इनकुआरी नहीं हुई, चाहे आह कोले का घोटाला होया, 2G स्कैंडल होया, कॉमनवेल्थ गेम्स हुई, कोर्टां च आहिस्ता आहिस्ता काम तुरिया जाता वा, कोई डील ज़्यादा उन्होंने लंबे चौड़ी परेशानी नहीं हुई। बीजेपी के व्यापन स्कैंडल होया, इन्हां दी राजस्थान की चीफ मिनिस्टर के खिलाफ ललित मोदी के नाल कनैक्शन दस दते लोगों ने, बहुत सारे होर भ्रिष्टाचार नाल रिलेटिड लीडर्स का नाम आ रहा, राजनाथ सिंह ते बहुत उंगलां उठिया, बहुत सारिया विवाद उठे, इन्हां दे कई मिनिस्टर्स जिहड़े क्रिमिनल्स ने जिहड़े करप्शन विच इनवॉल्व ने, हाँ उही मतलब जो पुराना सिस्टम सारा चल रहा सी उहदे विच ही बीजेपी दे आगू दे नाल दी उन्हां दी इनवॉल्वमेंट आ। सो जिहड़ा द लार्जर कॉन्सपरेसी एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम इज दैट हाउ टू स्टॉप द आम आदमी पार्टीज द ग्रोथ इन दिस इन इंडिया एंड इट्स अपसर्ज इन द कंट्री, एंड यह ना हो 2019 च आम आदमी पार्टी को सारा इस मैकेनिज्म का कंट्रोल आ जाए और वो ड्रास्टिक चेंजेस करके
इस कंट्री दे सुधार वास्ते कुछ इदां दे कदम चुकन जिहदे नाल मेजर पोलिटिकल पार्टीज और उन्होंने लीडर्स टारगेट हो जाए, इस गल तो वो चालू ने डरते हैं। इसलिए मैं तुहानू अपील करना चाहुंदा सारे नेशन वाइड सारे सिटीजन नू दैट लैट्स राइज अबव स्मॉल लिटल कंसिडरेशन, लैट्स राइज अबव कास्ट कलर क्रीड एंड लैट्स यूनाइट एंड ट्राई एंड इंप्रूव द सिस्टम ऑफ दिस कंट्री। अदरवाइज 17 सालों तो जदों तो यह कंट्री आज़ाद होया उदों तो लोगों को संतुष्टि नहीं मिली हैगी। लार्जर पॉपुलेशन ऑफ दिस कंट्री इज स्टिल वेरी अंडर प्रिवलेज, दे आर स्टिल वेरी पुअर, उन्होंने सारिया गलों तो वांझे रखा गया। अज ही मैं पढ़ रहा है कि नीता अंबानी जी मुकेश अंबानी की वाइफ है उन्होंने VVIP सिक्योरिटी जेड प्लस तो पहला उन्होंने दी हुई सी मुकेश नूं वाइफ नूं भी अज VVIP सिक्योरिटी दी। वॉट फॉर जिन्हां लोगों के लखां करोड़ां रुपए के कारोबार ने दे कैन नॉट अफोर्ड प्राइवेट सिक्योरिटी, लेकिन वह भी साढ़े बोझ के उत्ते और वो सारा इस तो यह भी साबित हो गया वा कि ना कि सारिया पार्टियां जिहड़ियां पहला गवर्न कीतियां कंट्री नूं दे आर एजेंट्स ऑफ दीज बिग कारपोरेट हाउसिज। और मोदी का तो बहुत ज़्यादा सफाई नाल आ गई गल कि यह तो अंबानिया अडानिया महिंद्राज बिरलाज जिहड़े चंद लोगों ने इस मुल्क की सारी संपत्ति नूं कॉर्नर किया होया, बिकॉज देर इज़ वेरी अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ इन द कंट्री, वेरी स्मॉल परसेंटेज ऑफ पावरफुल कॉरपोरेट हाउसिज हैव कॉर्नर्ड इमेंस वेल्थ ऑफ दिस कंट्री, वेयर एज 90-95% लोग जड़े ने उन्होंने कोल बहुत सीमित जराए ने। सो यह सारा एक वड्डा गेम प्लैन है जिहदे करके आम आदमी पार्टी नूं फिलहाल टारगेट किया जा रहा दिल्ली च, फिलहाल टारगेट किया जा रहा पंजाब च। तो अगर आप दे विच आपां इह सारी गल नूं समझ जावांगे और आपां इन्हां गल्लां तों उठ के तो आम आदमी पार्टी नूं लियावांगे एक बारी, वी विल ट्राई अवर बेस्ट ऑनैसटली कि असी सारियां इह जिहड़ियां उनताइयां ने पंजाब दे विच जिहड़े बर्निंग इशूज़ ने वैदर इट्स ड्रग्स या फार्मर सुसाइड्स ने या जिहड़ा 2.25 लाख करोड़ का कर्जा पंजाब दे सिर ते या 50 लाख बच्चे अनइम्पलॉयड ने, तुसीं देखिया कि 7000 कॉन्सटेबल रखने से पंजाब पुलिस च ते 7 लाख साढ़े बच्चों ने सिपाही बनने वास्ते अर्जी दी है। क्वांटम ऑफ अनइम्पलॉयमेंट इन पंजाब वन कैन इमेजिन। और सुखबीर हुणी कहें जी सानू 5 साल होर दे दिओ असीं इसनों अमरीका ते कैनेडा नालों बेहतर सूबा बना देंगे। सो दीस सॉर्ट ऑफ लीडर्स दैट वी हैव जिहड़े झूठ बोलते हैं, साड़ी जिहड़ी प्राइमरी एजुकेशन है गवर्नमेंट स्कूल एजुकेशन दैट इज़ इन शैम्बल्स, हेल्थ केयर इज़ बियॉन्ड द रीच ऑफ ऑर्डनरी पीपल, वॉट कैन आई से इंडस्ट्री पंजाब चो कूच कर चुकी ऑलरेडी, सारा नू पता वा कि RTI इन्फॉर्मेशन कहती है कि 18,500 इंडस्ट्रियल यूनिट्स आइदर दे हैव क्लोज डाउन इन द लास्ट 9.5 years और दे हैव मूव्ड आउट ऑफ पंजाब बिकॉज ऑफ अनवाइबल और अनफेयर कंडीशन दैट प्रिवेल इन द इन पंजाब, लॉलेसनेस है, एनआरकी आ, गुंडिया का राज है, रेता बजरी हाईजैक्ट है, ट्रांसपोर्ट हाईजैक्ट है। मैं लंघ रहा इस वेले मुलांपुर टी पॉइंट के जंक्शन तो जरा कहें कि नवा चंडीगढ़ असं बना रहे हैं बादल होनी है, नवा चंडीगढ़ नहीं बन रहा, समझ की कोशिश करो ये बादलों का 3rd 7-star होटल बन रहा। पलनपुर पिंड है सिसवा टी पॉइंट के लागे, उत्थे 3rd 7-star जो बन रहा है उन्होंने 6 lane रोड्स प्रोवाइड की जा रही फ्रॉम द एयरपोर्ट चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कोई टूरिस्ट उतरेगा उन्होंने इदा प्रोवाइड किया कि सीधी 6 lane रोड कनैक्ट कर दी अपने होटल पलनपुर में चंडीगढ़ वाया PGI जी 6 lane है और एक च एयरपोर्ट तो लिया के खरड़ के विचों की कट के मुलांपुर के नेड़े कट के इन्होंने 6 lane रोड। सो इट्स अ ग्रॉस मिसयूज ऑफ पावर बाय वन फैमिली इन पंजाब। और असं यह भी कोशिश कर रहे हैं कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरस्ट लॉ इतने लागू किया जाए इस कंट्री इस पंजाब के इन दीज इलेक्शन, आई हैव ऑलरेडी सजेस्टेड टू माई पार्टी। और असी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरस्ट है कि जेडे भी लोग पोलीटिकल ब्यूरोक्रैट्स अफसर ईवन जजिज जिन्हों लोगों का किसी व्यापार के सीधा सीधा तुलका दे कैन नॉट सिट ओवर एनी जजमेंट, दे कैन नॉट सिट ओवर एनी पॉलिसी मेकिंग, दे कैन नॉट सिट ओवर एंड डिसाइड कि असी पंजाब असी आह व्यापार है ट्रांसपोर्ट का तो मेरिया बसा भी होने तो फैसले भी मैं ही लवा कि रूट किधर जाना की यदि टैक्स स्ट्रक्चर रखना। सो यह सारिया गल् आपने करनिया, बट अगेन कमिंग पॉइंट टू बैक टू द पॉइंट दैट द लार्जर कॉन्सपरेसी इन दिस कंट्री इज दैट हाउ टू स्टॉप द अपराइज ऑफ और द अपसर्ज और द वे दैट द ग्राफ ऑफ आम आदमी पार्टी इज राइजिंग इन द कंट्री, हाउ टू स्टॉप इट, दैट इज द इशू एट द पॉइंट ऑफ दिस। मैं पूरा नास है कि तुम सारे समझदार हो, काफ़ी लंबी गल की, आई एम सॉरी फॉर दैट, बट आई थिंक देर आर so many burning issues involved that I had to do this today. So thank you once again, sana nu bahut bahut dhanwad, vaheguru ji ka khalsa, vaheguru ji ki fateh.